हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। की हाल चाल? मेरे ख्याल से तुम्हारा सारे ठीक होने, मैं भी ठीक ही हो रहा हूँ, मस्त हूँ। और देखिए ना, ये एक पैरट है। ओह, ये देखिए ना, एक पैरट है। इसको उड़ने के लिए छोड़ता हूँ कि उड़ जाए कहीं ना कहीं, अपने आज़ाद हो जाए, पर ये होना नहीं चाहता, इधर ही रहना चाहता है। ये कहीं जाता ही नहीं है। रो, उड़ जा भाई, उड़ जा, चल उड़। हाँ, नहीं उड़ना, बच्चा है अभी, 4 महीने का बच्चा है, उड़ने का नाम ही लेते हैं। रो, हाँ, देखा ना कितनी जोर से इसने काटा मेरे को। पर इतनी जोर से ये मतलब देता नहीं चोंच, इतनी जोर से तो आता नहीं है। बहुत क्यूट बच्चा है ये वैसे पैरट है। एक तो मादा पैरट होती और एक होता है नर पैरट। तो नर पैरट है, इसकी पहचान है इसकी चोंच।